नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, अगर आपके पास भी सैमसंग गैलेक्सी A06 5G फ़ोन है दोस्तों, उसमें आप अब अगर रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो कैसे चेंज करेंगे। तो रिंगटोन चेंज करने के लिए आपको आना है सेटिंग में। तो गाइस सेटिंग को ओपन करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रिंगटोन पे क्लिक करना है और यहाँ पे बहुत सारी रिंगटोन दी गई, जो भी आपको पसंद है वो लगा सकते हैं। और यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके अगर आपकी गैलरी में सॉन्ग पड़े हुए हैं तो उनको भी सेलेक्ट करके लगा सकते हो गाइस। तो इस प्रकार आप मनपसंद रिंगटोन को चेंज कर पाएंगे।